हेलो गाइस। तो देखिए आज हमारे पास में जो है अभी मॉर्निंग के टाइम पे सुबह सुबह में जो है शॉप ओपन किया तो एक मोबाइल आया रिपेयर किए। तो ये माइक्रोमैक्स का है, बेसिक हैंडसेट है। F145 मॉडल है। इसमें जो प्रॉब्लम है दोस्तों, ये चार्ज नहीं होता है। चार्जिंग कनेक्टर देख सकते हो। इसका जो चार्जिंग का जो सॉकेट है उसमें पूरा धूल मिट्टी वगैरह लगा है ये। तो इसको हम रिप्लेस करेंगे, आपको दिखाएंगे इजी तरीके से रिप्लेस करके। तो वीडियो को जरूर देखो दोस्तों, पूरा देखो, भी आपको समझ में आएगा कि कैसे रिपेयर करते हैं हम। तो चलो दोस्तों, हम चलते हैं माइक्रोस्कोप पे, यूज करते हैं इसको अभी देखेंगे। हमने माइक्रोस्कोप पे लगा दिया इसको। आपको माइक्रोस्कोप की मैं स्क्रीन शेयर नहीं कर सकता हूँ दोस्तों, क्योंकि मेरा जो माइक्रोस्कोप है उसमें लाइट ज्यादा बताने की वजह से आपको दिखेगा नहीं, इसलिए मैं स्क्रीन शेयर नहीं कर सकता हूँ। तो आप वीडियो को देखते रहिए। तो दोस्तों, हम सबसे पहले अभी इसको पीसीबी स्टैंड में लगाएंगे। ये हमारा पीसीबी स्टैंड है, इसमें हम इसको फिटिंग कर देंगे अच्छे से, कि हमारे बोर्ड को कोई हिलने वगैरह का कुछ इशू नहीं रहेगा। कनेक्टर भी प्रॉपर तरीके से इसमें बैठ जाएगा दोस्तों। तो ये हमने इसमें लगा दिया है, देख सकते हो आप। हमारा पीसीबी स्टैंड जो है उसमें इसको लगा दिया। तो अभी हमने जो है एसएमडी हमारे पास में जो है क्विक की 857 BW+ है। तो हमने अभी इसकी एयर जो रखी है 3 पे रखी है, और इसका जो टेम्परेचर है वो 250 के आसपास है। तो सबसे पहले इसको हम हिट करेंगे थोड़ा सा। ये थोड़ा सा हिट हो गया हमारा। अभी इसमें लगाएंगे हम पेस्ट लगाएंगे दोस्तों। ये रिलिप का है हमारे पास में। देख सकते हो ये रिलिप का है, इसका मॉडल है RL420 UV। देखो दोस्तों, ये हमने अभी इसमें लगा दिया है। अभी हम इसका सॉकेट जो है अभी टेम्परेचर को बढ़ा देंगे। 280 के आसपास, 290 के आसपास लेके जा रहे हैं टेम्परेचर को। और ये जो सॉकेट है इसको रिमूव कर लेंगे हम। तो हमारा सॉकेट जो है इसी तरीके से बाहर आ गया। अभी जो है इसका दोस्तों हम टेम्परेचर जो है इसका डाउन कर लेंगे। इसका टेम्परेचर डाउन कर लेंगे, और इसकी जो पिने हैं अच्छे से रिवॉल्व कर लेंगे फिर से। हमारे पास में जो आयरन है OSS का है, P2W+। और अभी इसको क्लीन कर लेंगे हम। क्लीनर की मदद से क्लीन करेंगे।
हम थिनर यूज करते हैं क्लीनिंग के लिए। देख सकते हो दोस्तों, इसके जो पॉइंट है हमने अच्छे से बना लिए है। इसके जो बॉल है, ये हमारा ओल्ड वाला सीसी था। फिर सबसे पहले हम प्लग पेस्ट लगाएंगे फिर से। तो थोड़ा सा हम इसको साइड में रख देंगे अभी, जो हमारा जो सॉकेट है चार्जिंग का। तो फ्रेंड्स, ये हमारा चार्जिंग का सॉकेट है, ये न्यू है, देख सकते हो आप। तो अभी हम इसमें बोर्ड में फिक्स करेंगे इसको। तो इसके लिए हमको एसएमडी की जरूरत पड़ेगी। एसएमडी से हम इसको अभी बोर्ड को थोड़ा हिट करेंगे। ये प्रीहीट हो गया। हमने टेम्परेचर रखा 230 का प्रीहीट के लिए। हमें टेम्परेचर को 270 तक से लेके जाएंगे और ये सॉकेट को फिक्स करेंगे। तो फाइनली दोस्तों, हमारा सॉकेट जो है वो बोर्ड में लगा है। तो अभी हम इसके जो बैक साइड में जो पिन रहते हैं, इसके बॉल बनाएंगे अच्छे से। तो हम अभी फ्लग पेस्ट का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो फ्लग पेस्ट लगाएंगे और इसके जो पिन है अच्छे से बनाएंगे दोस्तों। आपको थोड़ा जूम करके दिखा देते हैं। तो देखो दोस्तों, तो देखिए फ्रेंड्स, अभी हम इसके जो पॉइंट है वो अच्छे से सोल्डरिंग कर रहे हैं। अच्छे से सोल्डरिंग करना चालू है। ये पॉइंट अगर अच्छे से सोल्डरिंग करेंगे तो अगर कनेक्टर जोर से लगता भी है चार्जिंग में तो इशू नहीं आएगा। नहीं तो कोई कोई इसमें रहता, वो पॉइंट निकल जाते हैं, फिर प्रॉब्लम आता है दोस्तों। तो हमारा फाइनली ये पॉइंट इसका बन गया है। तो अभी हम इसको क्लीन करेंगे और टेस्टिंग करेंगे दोस्तों। इसको किसी भी स्टैंड में से निकाल लेंगे। देखिए दोस्तों, हमने ये पॉइंट जो अच्छे से बना लिया। ये हम इसको टेस्टिंग करेंगे। इसका जो माइक का जो पॉइंट था वो निकला हुआ था दोस्तों, तो हम इसको लगा दे रहे हैं फिर से। और अभी इसको टेस्टिंग करके दिखाएंगे आपको। तो इसको जो है हम अभी इसके जो बैक साइड का जो मिडल है उसमें फिटिंग कर रहे हैं। तो उसमें टेस्टिंग करेंगे इसको। तो ये दोस्तों हमारा जो फोन है ये इसमें फिटिंग हो गया है। आपको चेक करके दिखाएंगे।
इसको लगा दिया हमने अभी चार्जिंग पे। वो लग गया हमारा चार्जिंग। देखिए दोस्तों, हमारा फोन जो है चार्जिंग होना स्टार्ट हो गया है। वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। थैंक यू दोस्तों।